अस्सलाम वालेकुम। अगर आप लोग सर्दियों में जैसे गला खराब हो जाता है, इन्फेक्शन होता है, खराश होती है या नज़ला जुकाम ज़्यादा होता है, खांसी हो जाती है, और क्योंकि सर्दियों में हम लोग पानी बहुत कम पीते हैं यूरिन की वजह से, कि यूरिन पास बहुत जल्दी जल्दी होता है, तो इसलिए हम पानी बहुत कम पीते हैं। तो उसके लिए एक सबसे अच्छा तरीका यही है कि मॉर्निंग में जो आप दिन स्टार्ट करें तो वो एक हेल्दी जूस के साथ करें। हेल्दी जूस मीन्स में जैसे आंवला है, आंवला एक्चुअली विटामिन सी से भरपूर होता है, बहुत ज्यादा उसमें विटामिन सी होता है। तो विटामिन सी अगर होगा तो हमारे गले में खराश नहीं होगी, और जो गले की खराश से ही एक्चुअली नज़ला जुकाम होता है, बच्चों को भी होता है, बड़ों को भी होता है, और बलगम बहुत जमने लगता है। तो उसमें कैरेट इस्तेमाल करनी चाहिए, पूरे दिन मॉइस्चर रहता है अंदर पूरी बॉडी के अंदर। चुकंदर एक्चुअली बीटरूट जो होता है वो लीवर के लिए बहुत अच्छा होता है, क्लीन करता है लीवर को। चुकंदर है और कोरिएंडर है, धनिया, पुदीने की लीव्स हैं, एक टमाटो है, और आंवला, और कच्ची हल्दी एक्चुअली इन्फेक्शन नहीं होने देती किसी भी तरह का, और भी काफी चीजों में वो हेल्प करती है, लीवर में बहुत हेल्प करती है। तो ये एक हेल्दी जूस आप पिएंगे पूरे मॉर्निंग में नहर मुंह, तो उससे क्या है, आपका पूरा दिन में जो भी आप कहीं इन्फेक्शन है, कहीं कोई धूल है, बहुत से लोगों को डस्ट से इन्फेक्शन होता है, तो इस चीज से आप लड़ सकते हो, क्योंकि इम्यूनिटी आपकी बूस्ट हो जाएगी। अच्छी अगर इम्यूनिटी है तो आपको कोई इन्फेक्शन होगा नहीं। तो दवाई लेने से अच्छा है कि हम एक हेल्दी जूस पिए। तो मैं आपको दिखाता हूँ उसमें क्या क्या चीजें होती हैं। ये जूसर है, इसमें जूसर में भी आप कर सकते हैं, और मिक्सी में भी ब्लाइंड करके जो छान कर भी कर सकते हैं। तो इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि इसका जूस ही निकालना है, आप मिक्सी में भी सारी चीजें डाल के, पानी आधा गिलास डाल के, फिर उसे स्टेन छान कर और आप उसे पी सकते हैं और अपने बच्चों को पिला सकते हैं। अब ये मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। टमाटो, ये आंवला है जो आपको इस तरीके से काटना है। ये कच्ची हल्दी, एप्पल, ये एप्पल के टुकड़े करके, और इसमें से पक्कल नहीं उतारना है, जो इसका बीटरूट, कैरेट, एप्पल, ऑरेंज, दो ऑरेंज, आंवला, कोरिएंडर एंड मिंट। अब ये हमारा जूस रेडी हो गया है, ये देखिए आप। अब इसको आप मिक्स कर इस तरीके से मिक्स कर लीजिए। और ये गिलास में आप, सेपरेट गिलास में आप खुद पीजिए, अपने बच्चों को पिलाइए। और सर्दियों में जिस तरीके से इन्फेक्शन हो जाता है बच्चों को, ज्यादातर स्कूल में, क्योंकि वो सब खुली हुई चीजें खाने लगते हैं,
तो वो इन्फेक्शन इंशाल्लाह इससे बिल्कुल नहीं होगा, और बड़ों को भी नहीं होगा और बच्चों के लिए भी है। तो सर्दियों में आप ये जूस निहार मुंह पीजिए, इंशाल्लाह नज़ला, जुकाम, खांसी, गले का इन्फेक्शन, पेट का इन्फेक्शन, और हम लोग जो पानी कम पीते हैं तो वो सारी चीज़ों की जो परेशानियां होती हैं इंशाल्लाह वो परेशानी होगी नहीं।